मेरे मित्र HF डीलक्स है। और इस गाड़ी में क्या है कि एक आवाज़ आ रही है, और जब ये आवाज़ आती है तो आप टाइमिंग चैन पिस्टन पूरा इंजन बना दो तब भी आवाज़ सही नहीं होती है, और फिर दिमाग में लगता है कैसे सही होगा। आपको आवाज़ सुनाते हैं। इस बोल्ट को लूज करेंगे तो सही हो जाएगी। यहाँ पर हम दूसरा बोल्ट लगा के तब दिखाते हैं आवाज़ सही हुई या नहीं। मेरे मित्र ये बोल्ट खोल करके और दूसरा बोल्ट इसमें लगाते हैं, तब दिखाते हैं आवाज़ सही हो रही है या नहीं हो रही। निकालो भैया दूसरा बोल्ट, यानी अब लगा रहे हैं इसमें सेंटर मिला करके टाइट करके तब दिखाते हैं। अब देखिए बिल्कुल साउंड सही हो गया, आपको दिखाते हैं।